दोस्तों वो पॉइंट हमारा देखिए, हथेली ज्वाइंट के जस्ट मिडल में देखिए, इस तरीके से 3 उंगली रखिए और इसके जस्ट नीचे। दोस्तों जहां पे भी आपकी 3 उंगली आ रही है उसके जस्ट नीचे, इस पॉइंट का नाम है दोस्तों P6 पॉइंट है। कैसे लोकेट करेंगे? हथेली का ये ज्वाइंट मिडल में इस तरीके से आप 3 उंगली लगाइए और जहां पे भी आपके टच कर रही है तीसरी उंगली उसके जस्ट नीचे, इसको आप इस तरीके से डीप प्रेशर दीजिए